बिल्कुल लूज। और ये यहाँ पर रख के रखो, इस पैर को सीधा रखो, बॉडी को बिल्कुल लूज छोड़ दो। छोड़ दिया। ठीक। अब उस तरफ हो जाओ। और एजिड आदमी मतलब यहाँ पे बॉडी को बिल्कुल लूज छोड़ देना मुझे। छोड़ दिया है। सीधे हो जाओ, साइड से रोक लेना, ये ऊपर से साइड पकड़ लेना, ये जो बेड की साइड है ना, कोना, दोनों साइड राइट पकड़ के रखना मुझे। ठीक है। राइट पकड़ के रखना, साइड से देखो, गर्दन को लूज छोड़ देना। छोड़ दिया। लूज छोड़ना। छोड़ दिया।